हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं यशस्वी आज आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक होम रेमेडी जिससे कि हम जायफल से बनाएंगे। ये होम रेमेडी बनाने में बहुत ही आसान है। तो जिसके लिए हमने यहाँ पर लिया एक नॉर्मल साइज़ का जायफल, जिसे कि हम चिमटे में इस तरीके से पकड़ के गैस फ्लेम पर बढ़िया तरीके से रोस्ट करेंगे। अगर आपको लंबी खांसी आ रही है और वो ठीक नहीं हो रही है तो इस होम रेमेडी को एक बार आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके लिए हमें जायफल को गैस की फ्लेम पे बढ़िया तरीके से चारों तरफ से रोस्ट कर लेना है। जायफल को रोस्ट करते टाइम आप गैस की फ्लेम को बीच बीच में लो एंड हाई करते रहिए। अब जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जायफल चारों तरफ से बढ़िया तरीके से रोस्ट हो चुका है। तो इसी के साथ हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं कि रोस्ट करते करते हमारे जायफल का कलर एकदम चेंज हो चुका है। तो आप देख सकते हैं जायफल तो बढ़िया से भुन चुका है। तो चलिए आगे की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अब हम इसे अपने मॉर्टर या जिसमें अदरक कूटते हैं उसमें इसका बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद इसका पाउडर बनने में देर नहीं लगती है, बहुत ही जल्दी इसका एक फाइन पाउडर बनकर तैयार हो जाता है। सो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी जल्दी इसका एक फाइन पाउडर बनकर तैयार हो चुका है। सो बस अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सो आपको जायफल का इसी तरीके से फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। तो चलिए अब अपनी रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक कटोरी में एक चुटकी जायफल डालेंगे एंड उसके बाद जाएगा इसमें 1 चम्मच हनी। और बस हनी को डालने के बाद हम इसे अपने जायफल के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। हम ये सिर्फ 1 दिन के लिए तैयार कर रहे हैं, जैसे कि आप 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और रात को सोते समय। जायफल की तासीर गर्म होती है, इसलिए हम यहाँ पर जायफल का यूज़ ज़्यादा नहीं करेंगे। ये एक जायफल आपके 1 हफ्ते के लिए सफिशिएंट है। अगर आपको लंबी खांसी आ रही है तो आप इसे एक साथ बनाकर एक ग्लास कंटेनर में रख सकते हैं लगभग 1 वीक के लिए। यकीन मानिए इससे कि खांसी में बहुत आराम मिलेगा। ये एक बहुत ही आसान एंड यूज़फुल रेमेडी है, बस आप इसका यूज़ ज़्यादा मात्रा में ना करें। अगर आज की रेमेडी आपको अच्छी लगी हो एंड यूज़फुल लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। ये मेरी खुद की ट्राई की हुई रेमेडी है, मुझे तो इससे बहुत आराम मिला है, इसलिए मैं इसे आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपको भी इसका बेनिफिट मिल सके। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय।